भाई साहब मैं बोल रहा हूँ आपका लड़का इतना बिगड़ गया है कि क्या ही बताऊं। आप अभी अपने लड़के को बुलाओ, मैं अभी आपको दिखाता हूँ कितना बिगड़ गया है ये। अरे शर्मा जी कोई बात नहीं, 1 मिनट रुको, अभी बुलाया तो लड़के को। चेतन बेटा, अप्पू आ रहे हैं। हाँ पापा। बेटा अंकल कह रहे हैं कि आप बहुत बिगड़ गए हो। अंकल आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, उनके बिना डरे आंसर करना। चलो भाई। ठीक है। हाँ जी अंकल। बेटा मुझे ये बताओ कि बिना माँ बाप के घर क्या है? अंकल आपकी बेटी को बुलाने की मस्त जगह। आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी।